हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू इजीटेक। आज हम आपको दिखाएंगे इलेक्ट्रिकल स्टीम मशीन। ये जो है 3 किलोवाट, 6 किलोवाट, 9 किलोवाट, 12 किलोवाट में अवेलेबल है। 3 फेज में भी आती है और सिंगल फेज में भी आती है। इसमें जो वाटर टैंक अपना है ये 15 लीटर का आता है। इसके बाद में इसका जो प्री हीटिंग टाइम है वो लगभग 7 to 6 मिनट का है। और इसमें जो प्रेशर जनरेट होता है अप्रॉक्सीमेट 7 to 8 बार के आसपास होता है। आप इसमें ये जो बटन लगी ऑन की बटन है, इसमें आपका वोल्टेज शो करेगा। ये वाटर टैंक एम्प्टी का बजल है। ये जब टैंक आपका जब एम्प्टी हो जाएगा तब ये बजल काम करेगी। ये इलेक्ट्रिकल मशीन ऑन का है। और ये आपकी जो डिस्प्ले है ये टेम्परेचर क्या अभी है स्टीम का वो शो करेगी। इससे आप ये टेम्परेचर जो आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं इसमें से। ये ये जो इसका है आउटपुट पॉइंट है ये ड्रेनेज का है, जो कि लास्ट में जब आप अपना वर्क ख़त्म कर लेंगे उसके बाद में इसे ड्रेन कर देंगे। अब हम इससे जो स्टीम मशीन की बेनिफिट है उसमें यह है, हम ऊपर बॉडी को भी क्लीन कर सकते हैं। इंजन क्लीनिंग के लिए भी यूज कर सकते हैं। इंजन क्लीनिंग बेसिकली अगर आप इस पर हाई प्रेशर मारेंगे तो आजकल की जो गाड़ियाँ आती हैं ना उनमें बहुत सारे सेंसर्स लगे हुए होते हैं। आप जब स्टीम से काम करेंगे तो सेंसर बिल्कुल ख़राब नहीं होंगे और बहुत ज़्यादा प्रेशर उस पर नहीं पड़ेगा। और एसी हाइजीनिक का भी इससे काम कर सकते हैं। अब हम आपको दिखाते हैं इंजन क्लीनिंग का डेमो। ज़्यादा आएगा मिक्स होके। और बेड को जो यूज़ करेंगे वो इंजन क्लीनिंग के लिए यूज़ करेंगे और ड्राई को जो यूज़ करेंगे वो हम एसी बेंड के लिए करेंगे यूज़। स्टीम से इंजन क्लीनिंग।